the previous class, we had started the topic of friction. And the last subject or the last topic in that we studied was angle of friction. And angle of friction is basically an imaginary angle phi, which is made between the resultant S, the resultant of the normal reaction and force of friction. So if S is the resultant of normal reaction for a body and a resting surface, and force of friction F suffix S is the force which automatically gets developed in the direction opposite to the force applied by you. So P is the force applied by you, and force of friction is the force that automatically gets developed due to the contact between two surfaces which are rough and not smooth. So if you take the resultant of the normal reaction and frictional force and you name it as S, then the angle that this resultant force S makes with the normal reaction R is called as angle of friction. And we had a small proof for that also. And according to that proof, finally you get something as the tan of your angle of friction is always equal to the coefficient of friction. This quantity you had to remember. You have to remember this expression. So angle of friction, if somebody asks you to define it, then you draw this figure and say that this is angle of friction phi. And if you know the angle of friction, then coefficient of friction can be automatically taken as the tan of your angle of friction. Or on the other hand, if somebody gives you the coefficient of friction and asks you what will be the angle of friction, then you can simply take the tan inverse of your coefficient of friction and you say that this is my angle of friction. So this is a useful quantity, what it represents and how it can be calculated, you should know. So mu is equal to tan phi. This is a simple formula that you have to remember from now on. Now, sometimes people also ask, what is the cone of friction? Now, this concept also you should be able to explain. So let us try to understand what is the meaning of cone of friction. Now, look at this figure. In this figure, I have drawn a small body of rectangular shape. This is resting on a surface. So if it is resting and you are not trying to pull it in any direction, then normal reaction will be present nevertheless. That means normal reaction is something that does not depend on whether you are pulling or pushing or not pulling or not pushing. It does not matter. If you place an object on a surface, then the surface will impose a normal reaction on the body opposite to the direction in which the body is pressing it down. So R will be present in any case. And now what you do is that you try to pull this body with a force P as shown in this figure. So this is the force applied by you in this direction. So obviously, according to the law of friction, the frictional force will try to resist your effort or your trial to move the body in the given direction. So the force of friction will be developed exactly in the opposite direction as given below. Now, as I know that the resultant of normal reaction and the force of friction, I generally name it as S. So what I'm doing is to make use of the triangle law of vectors. Triangle law of vectors, I will bring to your notice once again. It says that if you have a vector, let us say P, and another vector, let us say Q, and they are arranged in such a way so that the tail of one vector is touching the head of another vector, then if you draw
a line to complete the triangle for these two vectors and take the order of the vector opposite to the order of the other two, then this vector will represent the resultant of the previous two vectors. So according to triangle law of vectors, see, the order of the triangle was going like this. I went like this, then I went like this, and I was supposed to go like this, but I took the reverse order. For P, I went like this. For Q, I went like this. And for constructing R, I did not go like this. I went from here to here. Sir, Q kya hai? Q bhi ek vector hai, P bhi ek vector hai. Ye main alag se bata raha hu aapko. Ye friction ke topic se related nahi hai. Ye main aapko triangle law of vectors samjha raha hu. ठीक है, वापस से एक बार बताता हूँ. दिस हैज गॉट नथिंग टू डू विद द टॉपिक दैट वी आर स्टडीइंग राइट नाउ. दिस इज अ सेपरेट टॉपिक विच यू स्टडीड इन योर इनिशियल क्लासेस ऑफ इंजीनियरिंग मैकेनिक्स. सो व्हाट आई एम सेइंग इज, लेट अस से यू हैव एनी वेक्टर पी एंड यू पुट एनी अदर वेक्टर क्यू इन ऑर्डर विद पी. यानी कि पी का ऑर्डर कैसे जा रहा है, यहां से यहां तक गया, और क्यू को आपने यहां से यहां को आगे कंटिन्यू किया. And in order to construct the complete triangle, I have to join these two ends. लेकिन अगर मैं order में चलूं, तो इसका direction ये आना चाहिए. लेकिन मैं इसका opposite order लूंगा. I will take the order of this line as this. So this one represents the resultant. Or in other words, in vector terminology, you can say that the resultant is the vector sum of P and Q. This is the triangle law of vectors. So if I try to apply triangle law of vectors, देखो friction कहाँ लग रहा है? Friction actually जमीन पे लग रहा है, यहाँ पे उल्टे direction में. मैं P से इसको खींचने की कोशिश कर रहा हूँ, तो friction पीछे को लगेगा. But in order to make use of the triangle law of vectors, I pick this vector up and place it at top here. अब मैं इस पे triangle law of vectors लगा सकता हूँ. ये देखो, the normal reaction R is going upwards. और ऑर्डर में उसके साथ फ्रिक्शन की फोर्स इधर को आ गई, तो एफ और आर का रिजल्टेंट जो होगा एस, वो कैसे मिलेगा? आई कंप्लीट द ट्रायंगल लाइक दिस एंड आई टेक द रिवर्स ऑर्डर. सो दिस वेक्टर एक्चुअली रिप्रेजेंट्स एस और द रिजल्टेंट ऑफ एफ एंड आर. ये चीज समझ में आ गई क्या आपको? यहां तक चीज समझ में आई कि नहीं आई? प्लीज समबडी कंफर्म बैक. एक बार और समझा दो. ये देखो, इस चीज को अपन हटा देते हैं, F को भी हटा देते थे, S को भी हटा देते हैं. P को भी हटा देते हैं, F को भी हटा देते हैं. इफ अ बॉडी इज सिंपली रेस्टिंग ऑन द फ्लोर, कैन यू अंडरस्टैंड कि इस पे नॉर्मल रिएक्शन तो पैदा हो ही जाएगा. Is that clear? Yes, sir. ठीक है. Yes, sir. Now, I try to pull this body in this direction with the force P. ठीक है. अब ये मूव कर रहा हो चाहे नहीं कर रहा हो, उससे अभी अपन को कोई लेना देना नहीं है. If I have applied a force of P, then automatically an opposing force of friction will be developed in the opposite direction. ये भी clear है क्या? Yes, sir. ठीक है. Now what I am doing is, I pick this force vector. ये एक vector है ना force, तो मैं इसको manually यहाँ से उठा रहा हूँ. उठाने का मतलब यहाँ से मैंने इसको grab कर दिया. I picked it up and I placed it at the top of this vector R like this. मैंने F को उठा करके यहाँ पे रख दिया. अब क्वेश्चन यही आता है कि ऐसा क्यों किया आपने? व्हाई डिड आई पिक इट फ्रॉम इट्स ओरिजिनल प्लेस एंड प्लेस इट एट द टॉप ऑफ वेक्टर आर? बिकॉज आई एम गोइंग टू मेक यूज ऑफ ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर्स, व्हिच रिक्वायर्स मी टू हैव टू वेक्टर्स लाइक दिस. क्योंकि मैं अभी क्या करना चाहता हूं, इस आर का और इस एफ का रिजल्टेंट निकालना चाहता हूं ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर्स से. तो ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर्स ये कहता है कि अगर आर आपकी यहां खड़ी है, तो अब आप एफ को, उसकी पूंछ को इसके सर पे रखो, तो ये R हो गया और ये F हो गया. अब इसका रिजल्टेंट कैसा होगा? इसका रिजल्टेंट होगा ये. हाँ, रिजल्टेंट क्यों निकालना चाहते हो? कारण कौन इसका? मैं अपन ये पढ़ रहे हैं ना अभी, आप एक सेकंड थोड़ा सा पेशेंटली सुनो कि इसका रिजल्टेंट का क्या रीजन है.
आपने यहां पर एक चीज पढ़ी थी एंगल ऑफ फ्रिक्शन। एंगल ऑफ फ्रिक्शन का डेफिनेशन कैसे होता है कि आपको फ्रिक्शनल फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन का रिजल्टेंट लेना होता है एस, और ये एस जो है नॉर्मल रिएक्शन के साथ जो एंगल बना रही है उसी को आप डिफाइन करते हो एंगल ऑफ फ्रिक्शन से। तो इसीलिए अपन अब इसी को परस्यू कर रहे हैं क्योंकि कोन ऑफ फ्रिक्शन जो है वो वापस से इन्हीं चीजों को लेकर के बनाते हैं। सर, रिजल्टेंट जरूरी थोड़ी है, ऐसी हो और कुछ हो सकता है क्या? आप नाम दे दो कुछ भी, आप इसको स्मॉल आर नाम दे दो, आप इसको एम नाम दे दो, इसको क्यू नाम दे दो, यू कैन नेम अ वेक्टर इन एनी फैशन दैट यू वांट। लेकिन बुक्स में जनरली एस से इसको रिप्रेजेंट करते हैं तो अपन एस ले रहे हैं, दैट्स ऑल। हालांकि ऐसा कोई दिक्कत नहीं है अगर आप अपने फिगर को बना करके ये अगर अपने हाथों से लिख दो कि आई एम गोइंग टू टेक द रिजल्टेंट एंड आई एम नेमिंग इट एज एम, ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, 100% करेक्ट है ये। ओके यस सर। अच्छा, अब अपन कोन ऑफ फ्रिक्शन की बात कर रहे थे। कोन ऑफ फ्रिक्शन के लिए आपको ये देखो, ये रिजल्टेंट चाहिए। इस रिजल्टेंट को आप थ्री डायमेंशनली जब आप रोटेट कर दोगे तब जो एक कोन बनता है उसी को कोन ऑफ फ्रिक्शन बोलते हैं अपन, ठीक है। आई वॉज गोइंग टू कम टू दैट डेफिनेशन, लेकिन आपने अभी ये बीच में क्वेश्चन पूछ लिया कि ये रिजल्टेंट क्यों निकाल रहे हैं अपन, तो इसीलिए मैंने आपको एक बार फिगर दिखा करके बता दिया, ठीक है। तो कोन ऑफ फ्रिक्शन की बात करने जा रहे हैं अपन, तो अपन को एक रिजल्टेंट चाहिए इनका। बट एनीवे, नाउ डिड यू अंडरस्टैंड दिस फिगर और नॉट? अब मैंने एफ को यहाँ पे इसके ऊपर क्यों रखा है, क्योंकि मैं एफ और आर का रिजल्टेंट निकालने जा रहा हूँ। एंड हाउ विल इट बी फाउंड? आई कंप्लीट द ट्राइंगल हियर एंड टेक द ऑर्डर इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, सो दिस विल बी माई रिजल्टेंट एस, ठीक है। अब इसी तरीके से ये बॉडी मैंने वापस से बनाई, नॉर्मल रिएक्शन अभी भी वैसा का वैसा खड़ा है, लेकिन अब मैं इस बॉडी को यों पुल कर रहा हूं, आई एम पुलिंग इट इन दिस डायरेक्शन, ठीक है। थोड़ा सा इसको चेंज कर देता हूं, लाइक दिस। सो द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन विल बी अप्लाइड इन दिस डायरेक्शन, एग्जैक्टली ऑपोजिट टू पी। एंड अगेन इफ आई ट्राई टू प्लेस दिस एफ ओवर आर, then now F is coming like this, and now this will be my S. If on the other hand I had pulled it in this direction, तो मेरा force of friction इधर को बनता, तो मैं यहां पर ऐसे लगाता F को और मेरा S यहां बनता। तो अब इस तरह से मैं इसको जिधर भी खींचूंगा फोर्स ऑफ फ्रिक्शन उसके ऑपोजिट लगेगी, और फोर्स ऑफ फ्रिक्शन और रिजल्टेंट का जो सॉरी फोर्स ऑफ फ्रिक्शन और नॉर्मल रिएक्शन का जो रिजल्टेंट है उसकी डायरेक्शन बदल जाएगी, ठीक है। तो अब मेरे को ये बताओ, इस तरह से मैं कितने डायरेक्शंस में इसको खींच सकता हूं? हाउ मेनी डायरेक्शंस आर देयर अलोंग विच आई कैन पुल दिस बॉडी? इधर को खींच सकता हूं, इधर को खींच सकता हूं, इधर को खींच सकता हूं, like this, infinite. तो एक तरह से अगर आप देखें कि ये एक बॉडी पड़ी हुई है छोटी सी अगर नीचे, और ये आपका ग्राउंड है, तो इस ग्राउंड के चारों डायरेक्शंस में मैं इसको खींच सकता हूँ, राइट? दीज आर ऑल इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉसिबल वेज इन विच आई कैन पुल दिस बॉडी, एंड देयरफॉर देयर आर इनफाइनाइट नंबर ऑफ directions in which the frictional force will also come. तो इसका मतलब अगर ये मेरा normal reaction है तो मेरा जो frictional force का और इसका जो resultant बनेगा वो भी इधर बनेगा, इधर बनेगा, इधर बनेगा, इधर बनेगा, इधर बनेगा, इन सारी दिशाओं में बनेगा, और इन सारी दिशाओं को अगर मैं tops को connect कर दूं तो you will see that I am going to get an imaginary cone like this. Yes sir. ये समझ में आ गया आपको? Yes sir. Yes sir. And this thing is actually called as the cone of friction. ठीक है, जनरली किताबों में इसका बहुत छोटा सा डिस्क्रिप्शन होता है, लेकिन ये कई सारे स्टूडेंट्स को समझ में ही नहीं आता कि यार ये कोन आखिर बना कैसे है। तो बेसिकली ये इस तरह से बना है, सिंस देर आर इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज इन अ थ्री डायमेंशनल व्यू अलॉन्ग विच यू कैन पुल द बॉडी विद अ फोर्स पी,
तो उतनी ही सारी ऑपोजिट डायरेक्शंस में एफ भी बनेगा, और उन सारे डायरेक्शंस में इनका जो रिजल्टेंट बनेगा एस और एफ, एफ और आर का, उन सारे डायरेक्शंस के रिजल्टेंट्स को ऐसे ऐसे ज्वाइन कर लिया जाए तो आपको एक कोनिकल फिगर मिलेगी, हॉलो कोनिकल फिगर मिलेगी, एंड दिस इज कॉल्ड एज कोन ऑफ फ्रिक्शन. बट द क्वेश्चन इज डू यू हैव टू डू सो मच एक्सप्लेनेशन इन योर आंसर कॉपी? नो. ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, इसमें अपन को 10 मिनट 15 मिनट लग गए, बट डज नॉट मैटर. बट फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स यू हैव टू बी इंटेलिजेंट अगेन. सिंपली ड्रॉ दिस फिगर, ये फिगर बनाओ, और उसके बाद ये लाइन लिखो. इफ वी डिस्क्राइब अ राइट सर्कुलर कोन ऑफ अपेक्स एंगल 2 phi. अब ये 2 phi एंगल कैसे बना ये आपको बताने की जरूरत ही नहीं है मुझे. क्यों? क्योंकि रिजल्टेंट और फ्रिक्शन का, सॉरी, नॉर्मल रिएक्शन और फ्रिक्शन का जो रिजल्टेंट है वो नॉर्मल रिएक्शन के साथ कितना एंगल बनाता है ये आपको पहले पता है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन 5. तो अगर आपने इस एस को रोटेट करके एक पूरा कोन बना दिया तो ये 5 है, तो ये भी 5 होगा इस साइड का भी. तो इसका जो अपेक्स एंगल होता है, किसी भी कोन के अपेक्स एंगल को कैसे डिफाइन करते हैं? इफ दिस इज योर कोन, ये आपका कोन है, तो कोन की ये जो टोटल एंगल है इसको अपेक्स एंगल कहते हैं. वी कॉल इट एज अपेक्स एंगल, थीटा कह लो, फाई, अल्फा, कुछ भी कह लो. तो आपका यहां पर नीचे जो कोन बना है, ये जो कोन बना है इसका अपेक्स एंगल ये पूरा होगा. तो इसका आधा आपको पता है कि फाई है, तो पूरा एंगल कितना होगा? 2 phi होगा. सीधी सी बात है. सो दैट इज ऑल यू हैव टू एक्सप्लेन. इफ वी डिस्क्राइब अ राइट सर्क्यूलर कोन ऑफ अपेक्स एंगल 2 phi अबाउट द लाइन ऑफ एक्शन आर एज इट्स एक्सिस, यानी कि नॉर्मल रिएक्शन को एक्सिस लेते हुए 2 phi अपेक्स एंगल का एक कोन बनाए, तो इस कोन को कोन ऑफ फ्रिक्शन कहा जाता है. दिस इज द डेफिनेशन ऑफ कोन ऑफ फ्रिक्शन. तो आप सिर्फ एक ये लाइन लिख दो कि कोन ऑफ फ्रिक्शन किसको कहते हैं. दिस लाइन रिप्रेजेंट्स द कोन ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है? एंड यू ड्रॉ दिस फिगर. तो कोन ऑफ फ्रिक्शन आपसे 2 नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है. तो आपने ये फिगर बना दिया और एक ये लाइन लिख दी तो आपका काम खत्म. डोंट गो फॉर एडिशनल डिस्क्रिप्शंस कि देर आर इनफाइनाइट वेज ऑफ पुलिंग, और उससे सारे दिशाओं के एफ एस बनेंगे, फिर उसके रिजल्टेंट सारे दिशाओं में बनेंगे, इन सबको मिला करके देखें तो कोन दिखता है. डोंट गो फॉर दैट. इन सब में बहुत टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको. ये सब आपके माइंड में रहना चाहिए. द कॉन्सेप्ट शुड बी इन योर माइंड, बट द आंसर शुड बी कंसाइज इनफ टू सेटिस्फाई द एग्जामिनर एंड टू सेव मैक्सिमम अमाउंट ऑफ योर टाइम, ठीक है? अब इसमें बात ये है कि आपने इतनी मेहनत करके कोन बनाया क्यों है, क्या मतलब है इस कोन का? ठीक है, बन गया, समझ में आ गया, ऐसा कर सकते हैं, लेकिन क्या ऐसे तो खूब सारे ख्याली पुलाव पका सकते हैं अपन. कोन ऑफ फ्रिक्शन, ट्रायंगल ऑफ फ्रिक्शन, कुछ भी चीजें बनाते रहे अपन ऐसे ही. बट व्हाट इज द एसेंस ऑफ दिस कोन ऑफ फ्रिक्शन? इसका सिग्निफिकेंस भी आपसे पूछा जा सकता है कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है. व्हाट डज कोन ऑफ फ्रिक्शन रिप्रेजेंट? व्हाई आर यू मेकिंग इट? व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट? सो दिस सिंगल लाइन वंस अगेन टेल्स यू व्हाट इज इंपॉर्टेंट और व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ कोन ऑफ फ्रिक्शन. ये बोलता है सिग्निफिकेंस ऑफ कोन ऑफ फ्रिक्शन इज दैट एज सून एज द रिजल्टेंट ऑफ द 2 forces P एंड R. अब देखो अपन किसका रिजल्टेंट ले रहे हैं? P और R का रिजल्टेंट ले रहे हैं. P और R का रिजल्टेंट जब तक P FS के बराबर है तब तक तो P और R का रिजल्टेंट इस कोन ऑफ फ्रिक्शन पर ही रहेगा. अगर P स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से कम है तो P को यहां तक ही बनाओ, ठीक है? तो P और R का रिजल्टेंट कहां बनेगा? ये देखो यहां बन रहा है, तो ये कोन ऑफ फ्रिक्शन के अंदर बन गया. P को और कम कर लो FS से तो R और P का रिजल्टेंट यहां बनेगा, तो ये अभी कोन ऑफ फ्रिक्शन के और अंदर चला गया. लेकिन जैसे ही आपने P को फ्रिक्शनल वैल्यू से ज्यादा रखा, यानी कि ये वो कंडीशन है जिसमें कि आपकी बॉडी चलने लगेगी, ठीक है? तो अगर आपने P को फोर्स ऑफ फ्रिक्शन से ज्यादा रखा, तो अब मैं P को थोड़ा सा लंबा बना देता हूं. टेक दिस एस P, वेरी हाई वैल्यू ऑफ P. तो P और R का रिजल्टेंट कैसा बनेगा? ये कोन ऑफ फ्रिक्शन से बाहर चला गया. देखो आप, ये समझ में आया क्या आपको? कोन ऑफ फ्रिक्शन तो फिक्स हो गई,
क्योंकि द टोटल मैक्सिमम अमाउंट ऑफ फ्रिक्शन इन द स्टैटिक कंडीशन इज लिमिटेड. आपने लिमिटिंग वैल्यू ऑफ फ्रिक्शन के बारे में पढ़ लिया है, तो लिमिटिंग वैल्यू ऑफ फ्रिक्शन पे आने के बाद फिर फ्रिक्शनल फोर्स बढ़ना बंद हो जाती है. तो Fs तो अभी अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे फिक्स है, तो Fs और R का जो रिजल्टेंट है उसका तो डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड और सब कुछ फिक्स हो गया. और इसके फिक्स होते ही ये जो कोन है, ये कोन भी फिक्स हो गई. अब ये कोन ना तो बड़ी हो सकती है ना छोटी हो सकती है, ठीक है. अब चेंज अगर कुछ हो सकता है तो क्या हो सकता है कि आप जो फोर्स लगा रहे हो उसको आप कम या ज्यादा कर सकते हो. तो अब इस पूरी कहानी का क्रक्स ये है कि अगर आपने P को Fs से कम रखा है तो P और R का रिजल्टेंट कोन ऑफ फ्रिक्शन के अंदर रहेगा. अगर आपने P को Fs के बराबर रखा है तो आपका P और R का रिजल्टेंट कोन ऑफ फ्रिक्शन के ऊपर आके बैठेगा, यानी कि बिल्कुल उसकी सरफेस पे होगा. और अगर आपने P को Fs से ज्यादा रखा है, इन दैट केस द रिजल्टेंट ऑफ P एंड R विल लाई आउटसाइड द कोन ऑफ फ्रिक्शन. ये है इसका कॉन्सेप्ट. तो अब आप सिंपल ये कह सकते हैं कि इफ द रिजल्टेंट ऑफ P एंड R, दैट मीन्स दिस वन, is found to lie outside the cone of friction, then you can be sure that the body is moving. If the resultant of P and R is either found to lie on the cone of friction or inside the cone of friction, then you can be 100% sure that the body is not moving, despite the fact that you are applying some force P. ये चीज clear हुई कि नहीं हुई आपको? Cone of friction का significance क्या है? मतलब इसको इसलिए यूज करते हैं ना कि मतलब अपन ये देख सके कि बॉडी मूव हो रही है नहीं हो रही. बस यही इसका सिग्निफिकेंस है. हालांकि आप इसमें भी ये क्वेश्चन कर सकते हो कि यार ये इतना ज्यादा कॉम्प्लिकेट करने की क्या जरूरत थी, सीधे सीधे इतना ही बोल देते हैं कि पी और आर का रिजल्टेंट अगर एफ और आर के रिजल्टेंट से ज्यादा है तो भी मान लो कि बॉडी मूव हो रही है. या फिर इतना भी क्यों करे, आप तो सीधे बोल दो कि लिमिटिंग फ्रिक्शन से ज्यादा अगर है पी तो फिर बॉडी मूव कर रही होगी, लिमिटिंग फ्रिक्शन से अगर पी कम है तो बॉडी नहीं मूव कर रही होगी, इतना भी कह सकते हो. बट देयर इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ कोन ऑफ फ्रिक्शन. ये एक थोड़ा सा क्या कहते हैं, एक एग्जॉटिक सा कॉन्सेप्ट है, अदरवाइज इसका कोई बहुत ज्यादा यूटिलिटी नहीं है. बट सिंस इट इज इन योर टेक्स्ट बुक्स, इट इज इन योर सिलेबस, इट कैन बी आस्क्ड ऑफ यू, ठीक है. तो आपको पता होना चाहिए कि भाई ऐसे कोन ऑफ फ्रिक्शन करके एक कॉन्सेप्ट है और उसका सिग्निफिकेंस क्या है. If the resultant of P and R lies outside the cone of friction, then the body will be in motion. ये है इसका significance. That's all. ठीक है? तो ये याद रखना है आपको इसका, और इसकी definition वगैरह बिल्कुल minimal रखें, बहुत ज़्यादा detail में ना जाएं. ये एक line आपकी significance हो गई, ये एक line इसकी definition हो गई, और ये एक इसका diagram हो गया. इतना ही आपको याद रखना है, ठीक है? Can we move ahead now? आगे चलें? Yes, sir. Yes, sir. Okay, now the next one is angle of repose. This is important, extremely important concept. Iska derivation bhi aa sakta hai, ek chota sa derivation hai, but this is very easy. See, the concept of angle of repose is like this. Ye is figure mein shayad aapko thoda sa complicated lage, ye kitab se liya hua figure hai. I will draw a simple image and explain it to you in the simplest language as possible. You took an inclined plane, okay, of angle theta. You are holding it with your hands. यहां पे अपने हाथ से आपने इसको पकड़ रखा है, ठीक है. और ये जो inclined plane है, you can change the angle either by moving it upwards or you can reduce the angle by moving it downwards. तो जैसे किसी बर्तन का ढक्कन अपन उठा करके देखते हैं, उस तरीके से आपने इस इंक्लाइंड प्लेन को पकड़ रखा है. दिस इज द ग्राउंड एंड दिस कैनॉट बी मूव्ड. ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि एक इंक्लाइंड प्लेन आपने ऐसा हाथ में पकड़ा हुआ है जो यहां पर तो आपने इसको कब्जा लगा दिया है, यहां पर हिंज लगा दिया है, और हिंज लगा करके यू कैन ईदर लिफ्ट द लिड अपवर्ड्स और डाउनवर्ड्स. जैसे किसी बक्से का ढक्कन खोलते हैं ना अपन,
उसी तरीके से इसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन चेंज किया जा सकता है. नाउ व्हाट यू डिड वाज ऑन दिस इंक्लाइंड प्लेन यू प्लेस्ड एन ऑब्जेक्ट एंड देयर इज फ्रिक्शन बिटवीन द ऑब्जेक्ट एंड द इंक्लाइंड प्लेन. आपने इनिशियली इस ऑब्जेक्ट को जब इस पोजीशन में थीटा पे इसको पकड़ के रखा है तब ये फिसल नहीं रहा, इट इज नॉट स्लिपिंग. सो व्हाट यू डिड वाज थोड़ा सा इसका एंगल बढ़ा दिया. अब आपने इसको यहां पर लाके पकड़ा तब भी नहीं फिसल रहा, तो बोला कि ठीक है और एंगल बढ़ाते हैं, यहां पे लाके पकड़ा तब भी नहीं फिसल रहा. फिर आपने फाइनली जब इसको इस पोजीशन पे थोड़ा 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 यू आर टेस्टिंग इट इन एवरी इंस्टेंस बाय चेंजिंग और इंक्रीजिंग द एंगल थीटा बाय अ वेरी वेरी स्मॉल क्वांटिटी. सो यू कंडक्टेड लेट अस से 1000 टाइम्स यू चेंज द वैल्यू ऑफ थीटा, एवरी टाइम increasing the value of theta by a very minute quantity, ताकि आप कहीं miss ना कर दो कि ये आप जानना ये चाहते हो कि ये actually फिसलना चालू कब करेगी, ये जानना चाहते हो आप. And after very minute intervals, let us say 1000 minute intervals, you came to a position where the body actually started slipping downwards. और आपने बोला कि ये जो instance है, इस instance पे इस angle को पकड़ो, ये कितना है? This angle theta, this is called as angle of repose. So what is the concept? How do you write this whole story in your own words? I will give you a very simple description. Angle of repose is that angle of an inclined plane on which if an object is placed, it will just start to slip. That's all. अब आपको even ये भी नहीं कहना कि assume that you are holding an inclined plane, the angle of the inclined plane can be changed like the lid of a box. कुछ नहीं, nothing. मैं वापस से इसके definition repeat करता हूँ, sweet and simple definition which cannot be negated by any examiner. ठीक है? Angle of repose is that angle of an inclined plane. मतलब ये ऐसा एंगल है उस किसी भी एक इंक्लाइंड प्लेन का एट विच इफ एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड विल जस्ट स्टार्ट टू स्लिप डाउनवर्ड्स, नीचे को जस्ट उसका फिसलना स्टार्ट हो जाएगा. तो आपको ये भी कहानी नहीं बतानी है कि यू कीप ऑन चेंजिंग द एंगल थीटा. ओके, इट्स योर चॉइस. इफ यू हैव गॉट अ लॉट ऑफ टाइम इन एग्जामिनेशन, If you are confident कि मैं थोड़ा सा ज्यादा description देने के बाद भी अपना exam पूरा कर लूंगा, go ahead. I am not prohibiting anything. ठीक है? I am just telling you the intelligent way to go about it, to make everything short and sweet, concise and precise. That is the best way to attempt your examination. ठीक है? बहुत ज्यादा बंडलबाजी exam में लिखना होता ही नहीं है. Try to make maximum number of figures, neat figures as far as possible, and try to keep your written responses very very short and sweet. ठीक है? तो एंगल ऑफ रिपोज का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया क्या? मेरे को ये बता दो पहले तो. Yes sir. Clear हो गया? So angle of repose is that angle of an inclined plane at which an object, if it is placed on the inclined plane, will just start to slip downwards. This is called as angle of repose. अब अगला क्वेश्चन आता है कि अगर मैं आपको एक इंक्लाइंड प्लेन दे दूं और इसकी फ्रीडम दे दूं कि इंक्लाइंड प्लेन का थीटा आप चेंज कर सकते हो, और एक बॉडी इस पे बिठा दूं और ये भी बोल दूं कि इस बॉडी और इंक्लाइंड प्लेन के बीच में कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है. अब आपसे मैं ये पूछूं कि मेरे को ये बताओ कि इस सेटअप के लिए एंगल ऑफ रिपोज कितना होगा, यानी कि एक म्यू कोएफिशिएंट के फ्रिक्शन के केस के लिए आपके कितने थीटा एंगल पर ये बॉडी स्लिप होना स्टार्ट करेगी. दिस इज द क्वेश्चन नाउ. ठीक है? तो इसी के कारण इसका डेरिवेशन आता है एक छोटा सा. दिस डेरिवेशन, दिस इज वेरी सिंपल. व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ दिस. ठीक है? अब देखो फ्रिक्शन के जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं आप लोगों के, दे ऑल involve extensive study of free body diagrams. तो free body diagram और उसके ऊपर correct direction की forces बनाना, forces को resolve करना, इन सब की आपको तगड़ी practice होगी
तो फ्रिक्शन का पूरा टॉपिक और उसके सारे न्यूमेरिकल आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएंगे, दे विल बिकम एक्सट्रीमली इजी फॉर यू। बट नेवरदिलेस अभी फिलहाल मैं आपको एक जस्ट एक छोटा सा एग्जांपल से इसका डेरिवेशन करा देता हूँ। आवर एम इज टू फाइंड दिस एंगल थीटा, कि कितने एंगल पे ये फिसलना चालू होगी अगर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू दे रखा है तो। ठीक है, सो लेट अस से that the angle of repose is theta and we do not know what theta is. There is a body whose mass is m. तो सबसे पहले तो आपको ये पता है कि mg इसकी center of gravity से नीचे को act करेगी, that is the first force. ठीक है, normal reaction between a body and a surface, you always remember the normal reaction is given the name normal क्योंकि वो हमेशा surface के normal होती है। तो नॉर्मल रिएक्शन अगर मैं इसके बीच में बनाऊंगा तो मेरे को कुछ नहीं देखना, मैं तो ये देखूंगा कि ये सरफेस कहाँ है, ये रही सरफेस, और सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर बनेगी नॉर्मल रिएक्शन। सो आई प्लेस माय नॉर्मल रिएक्शन हियर आर, तो ये एक दूसरी फोर्स हो गई जो बॉडी पे एक्ट कर रही है। ठीक है, और तीसरी फोर्स कौन सी होगी आप बताओ, एनीबॉडी? एक और फोर्स है इसमें, मैं बॉडी के ऊपर एक्ट कर रही फोर्सेस की बात कर रहा हूं। तो एक फोर्स तो हो गई बॉडी के ऊपर लग रही है बॉडी की खुद की ग्रेविटेशनल फोर्स, एक फोर्स बॉडी के ऊपर लग रही है जो ग्राउंड यानी ये इंक्लाइंड प्लेन इस बॉडी को ऊपर को धक्का दे रहा है, वो नॉर्मल रिएक्शन से धक्का दे रहा है आर से। तो ये भी एक ऐसी फोर्स हो गई जो बॉडी पर लग रही है। एक और फोर्स बॉडी पर लग रही है, वो कौन सी है? बिल्कुल फ्रिक्शनल फोर्स। नाउ सी, there is a concept of impending motion. ये चीज बहुत important है जो आगे आने वाले numericals में आपको बिल्कुल clear होनी चाहिए। Impending motion. Impending motion का मतलब है बस अब motion चालू हो ही गई समझ लो। इसको कैसे भी आप बोल सकते हो, चालू होने ही वाली है या चालू हो ही गई समझ लो, कैसे भी बात कर लो, but impending motion का मतलब है कि अब ये उस कगार पर है कि मूव होने वाली है लेकिन मूव कर नहीं रही है। ठीक है, वंस अगेन आई विल एक्सप्लेन द एसेंशियल डिफरेंस बिटवीन एक्चुअल मोशन एंड इंपेंडिंग मोशन। एक्चुअल मोशन का मतलब चल पड़ी, उसका मोशन चालू हो गया, चलते हुए दिखेगी आपको। इंपेंडिंग मोशन का मतलब है भैया अब इसको एक छींक मारकर भी छेड़ दिया तब ये मूव करने लग जाएगी, मतलब इतना कगार पर आपने ला करके इसको छोड़ा हुआ है कि मूव अभी नहीं कर रही है लेकिन इसका मोशन जस्ट इम्पेंडिंग है, यानी कि अब आपने अगर पलक भी झपका दी तो उतना सा भी फोर्स काफी है, ये अभी चल पड़ेगी, तो उस कगार पर है। नाउ इम्पेंडिंग मोशन के कॉन्सेप्ट का यूज क्या है? अगर मैं ये कहूं कि एक बॉडी है और ये एक सरफेस पे रेस्ट कर रही है एंड द मोशन ऑफ द बॉडी इज इम्पेंडिंग इन दिस डायरेक्शन, तो फ्रिक्शन फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी आप बताओ? वापस से मैं क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, द मोशन ऑफ दिस ऑब्जेक्ट इज इम्पेंडिंग इन दिस डायरेक्शन। तो पहली बात तो ये अभी चल नहीं रही है, ये अभी चलने ही वाली है, कौन सी दिशा में? इस दिशा में। तो फ्रिक्शन फोर्स की डायरेक्शन किधर होगी? इसके अपोजिट। इसके ऑपोजिट होगी, बस ये चीज याद रखना है, दिस विल बी द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। तो अभी ऑब्जेक्ट चल नहीं रही है लेकिन चलने ही वाली है, इधर को चलने वाली है, इधर को चलने वाली है, तो फ्रिक्शन ऑपोजिट होगा। एंड द सेम कॉन्सेप्ट इफ आई से दैट द ऑब्जेक्ट, the motion of the object is impending in this direction, the force of friction idhar hogi. So wherever the impending motion is directed, the force of friction has to be taken opposite to that of impending motion. ye concept aapko bilkul man ke andar dharan kar lena hai, taki ye kya impend kar raha, the motion is impending, at which point will the motion impend, is tarah ke khub sare conceptual questions ab aage aane wale hain. तो अब ये देखो, अपन एंगल ऑफ रिपोज की बात कर रहे हैं तो ये इसका कॉन्सेप्ट ही ये है कि दैट एंगल एट विच द ऑब्जेक्ट जस्ट स्टार्ट्स टू स्लाइड डाउनवर्ड्स, है ना, ये नीचे को चलना चालू हो जाए। तो अब अपन इसका इक्विलिब्रियम लेने के लिए अपन इसकी मोशन नहीं लेंगे, अपन इसकी इंपेंडिंग मोशन लेंगे।
ठीक है, क्योंकि अपन को इक्वेशंस बनानी है। इक्वेशन बनाने का मतलब है ऊपर की फोर्स नीचे को बैलेंस कर रही है, राइट की फोर्स लेफ्ट की फोर्स को बैलेंस कर रही है। तो इक्विलिब्रियम तभी होगा जब इम्पेंडिंग मोशन होगा, लेकिन अगर मोशन अगर एक्सेलरेशन के साथ चालू हो जाए फिर तो न्यूटन लॉ लगाना पड़ेगा, तो फिर वो इक्विलिब्रियम नहीं है, फिर तो नेट रिजल्टेंट फोर्स लग रहा होगा उस पर। ठीक है, तो दैट वी आर नॉट गोइंग टू डू। अपन कभी भी इस तरह की प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं फ्रिक्शन के लिए, वी टेक अ स्टैटिक इक्विलिब्रियम, एंड इन ऑर्डर टू डू दैट वी डू नॉट कंसिडर द रियल मोशन, वी कंसिडर इम्पेंडिंग मोशन। तो अब अपन इस ऑब्जेक्ट का इम्पेंडिंग मोशन कंसिडर कर रहे हैं कि ये जस्ट इधर को फिसलने वाली है, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का डायरेक्शन क्या मैं ऊपर को लगा दूं क्या कॉन्फिडेंस के साथ? यस सर। और फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को मैं कैसे रिप्रेजेंट करूंगा? कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू दे रखा है, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कितना होगा? इट इज ऑलवेज इक्वल टू आर। ये भी आपको रटा हुआ होना चाहिए, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन हमेशा म्यू इंटू आर होती है। ठीक है, तो आई विल प्लेस अ क्वांटिटी म्यू इंटू आर। ओके, तो अब ये तीनों मेरी फोर्सेस हो गई। नाउ व्हाट आई हैव टू डू इज आई हैव टू बैलेंस आउट द फोर्सेस इन ऑल डायरेक्शंस। नाउ अनदर थिंग दैट यू हैव टू रिमेंबर एंड बियर इट इन योर माइंड्स ऑलवेज, कभी भी इंक्लाइंड प्लेन और फ्रिक्शन की प्रॉब्लम आ जाए, मतलब मैं आपको लिटरली बता रहा हूं 100% ऑफ केसेस, लिटरली 100% ऑफ केसेस में कभी भी अगर इंक्लाइंड प्लेन और फ्रिक्शन की प्रॉब्लम आ जाए, तो फोर्सेस को कौन से दिशा में आपको रिजॉल्व करना है? हमेशा अलोंग द प्लेन एंड परपेंडिकुलर टू द प्लेन रिजॉल्व करना। देखो मैं क्या समझा रहा हूँ, ये आप वापस से एक बार ढंग से समझो। इंक्लाइंड प्लेन दे रखा है और ऑब्जेक्ट दे रखा है, इस पे एक फोर्स यों लग रही है, एक फोर्स यों लग रही है, एक फोर्स यों लग रही है। ठीक है, मेरे पास एक तो तरीका है कि मैं इस पूरे सिस्टम को फोर्सेस को रिजॉल्व करने के लिए ये वाला कोऑर्डिनेट सिस्टम ले लूं, कौन सा? पॉजिटिव वाई, एक्स वाई, ये दो कोऑर्डिनेट सिस्टम ले लूं और ये जितनी भी फोर्सेस हैं उनको एक्स और वाई में रिजॉल्व करूं। एक मेरे पास दूसरा ऑल्टरनेटिव भी है, ये मेरा इंक्लाइंड प्लेन है, ये मेरी ऑब्जेक्ट है, मैं इसके रेजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस को इस एक्स और वाई पे करने की बजाय मैं एक एक्स ऐसा ले लूं कि भाई मेरा एक्स डायरेक्शन ये है और इस एक्स के परपेंडिकुलर एक वाई ऐसा ले लूं, तो लाइक एक वाई ऐसा भी। सो दीज आर द टू चॉइसेस, कि आप एक्स वाई ऐसा ले रहे हो या एक्स वाई ऐसा ले रहे हो। तो इंक्लाइंड प्लेन के लिए हमेशा ये चॉइस बेस्ट रहती है, ये और ध्यान रखें। और अगर आप इस चीज पे इंसिस्ट करो कि इसको आपने एकदम से पिक्चर से क्यों हटा दिया, आज तक तो इस पे काम करते थे और अब इंक्लाइंड प्लेन आ गया तो इस पे क्यों ले जा रहे हो हमें, तो इसका आंसर मैं ये दूंगा कि अगर आप चाहो तो इसके साथ में भी काम कर सकते हो, आपका आंसर इससे भी मिल जाएगा, कोई शक नहीं है इसमें, लिटरली बता रहा हूं, कोई शक नहीं है। इस तरह का कोऑर्डिनेट सिस्टम लेके भी आपको आंसर मिल जाएगा, लेकिन इस दुनिया की सारी किताबें आपके जितने भी सॉल्व एग्जांपल्स इंक्लाइंड प्लेन को लेकर हैं वो सारे इस कोऑर्डिनेट सिस्टम को फॉलो करते हैं। तो अगर आप अपनी जिद पूरी करनी चाहो कि नहीं भाई हम तो इसी से करेंगे, तो आपको सॉल्व एग्जाम्पल से सपोर्ट नहीं मिलेगा। सो इट इज बेटर टू स्विच टू दिस kind of coordinate system when dealing with inclined planes and friction. ठीक है, बस इतनी सी बात है और कुछ भी नहीं है। तो अब देखो मैं अपना inclined plane और system के साथ में free body diagram of the box बनाता हूँ। Free body diagram में आपको box को अकेला बनाना पड़ेगा। अब inclined plane सब हटा दिया आपने, ठीक है? Draw this coordinate system, क्योंकि इसी पे आप अपने सारे forces को resolve कर रहे हो। This is your x now. This is your y, ठीक है? और जैसा कि आपको पता है आपकी x axis जो है वो आपकी horizontal के साथ में theta angle बना रही है। And now, free body diagram का definition ही ये होता है, you draw all the forces acting on the system, ठीक है? तो पहली force तो है जो system body की खुद की mg
नीचे को लग रही है, दूसरी एक फोर्स है नॉर्मल रिएक्शन कैपिटल आर एक्टिंग परपेंडिकुलर टू द सरफेस यानी कि अलोंग द वाई एक्सिस लग रही है, ठीक है, एंड अनदर फोर्स इज द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन म्यू आर एक्टिंग अपवर्ड्स अलोंग द सरफेस यानी कि एक्स डायरेक्शन के ऑपोजिट डायरेक्शन में म्यू आर लग रही है। ये तीन फोर्सेस हैं। अब देखो इसमें मेरे को ये देख के बताओ तीन फोर्सेस में से कौन कौन सी फोर्सेस हैं जिसको रिजोल्व करना पड़ेगा और कौन कौन सी फोर्सेस हैं जिसको रिजोल्व करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ एम जी को रिजोल्व करना पड़ेगा, बाकी कैपिटल आर और म्यू आर दोनों ऑलरेडी अपने एक्स और वाई डायरेक्शन में ऑटोमेटिकली पहले से ही रखे हुए थे, ठीक है, तो आराम से रिजोल्व करते हैं। आई नो दैट दिस इज 90 डिग्रीज एक्स और वाई के बीच में, प्लीज टेल मी व्हाट इज दिस एंगल। 45। नो 45 कैसे होगा, आप इसमें कहीं पे भी 45 का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। 45 तो तब होगा जब आपका ये जैसे 90 डिग्री है ये 45 है तो ये 45 होगा, यहाँ पे 45 कहीं दिया हुआ ही नहीं है आपको फिगर में, देख ये एंगल कितना है, थीटा है। अगर किसी को नहीं समझ में आया कि ये क्यों थीटा है तो मैं आपको अलग से समझा देता हूं। ये देखो यहां पर थीटा है, यहां पर 90 डिग्री है, mg यहां से नीचे को उतर रहा है तो ये भी 90 होगा। अगर ये थीटा है तो ये कितना है, ये 90 माइनस थीटा है। अगर ये 90 है और ये 90 माइनस थीटा है तो ये कितना है, ये थीटा होगा। समझ में आ गया ना। तो अब फॉर एनी फर्दर डेलिबरेशन ऑन इंक्लाइंड प्लेन्स, अब देखो ये आपको शॉर्टकट बता रहा हूं, ये सारे शॉर्टकट जितने आप छोटे छोटे शॉर्टकट्स अपने टिप्स पे रख लोगे याद कर लोगे उतनी ही आपकी कैलकुलेशन और आपकी स्पीड ऑफ कंप्यूटेशन बढ़ती चली जाएगी। इंक्लाइंड प्लेन का कभी भी प्रॉब्लम आ जाए, ये एंगल कितना है थीटा, यहां पर ब्लॉक रखा हुआ है, ये आपको ऐसी प्रॉब्लम अब बहुत मिलेगी, भरी पड़ी है आपके टेक्स्ट बुक्स में इस तरह की प्रॉब्लम्स, ठीक है। एम जी नीचे को एक्ट कर रही है, आपसे ये क्वेश्चन आता है कि ये आपका डायरेक्शन ऑफ रेजोल्यूशन है, एक इस डायरेक्शन में और एक इस डायरेक्शन में रिजोल्व करना है, ये एंगल कितना होगा, आग बंद करके बोल दो थीटा ही होगा, ठीक है। टू अ लाइन विच इज नॉर्मल टू द इंक्लाइंड प्लेन द एंगल विच एम जी मेक्स इज ऑलवेज थीटा, व्हाट इज थीटा, द थीटा ऑफ द इंक्लाइंड प्लेन इटसेल्फ, ठीक है। अब ये रट लिया आपने, रट ही लो इसको कि एम जी का एंगल नॉर्मल रिएक्शन के साथ में हमेशा थीटा होगा, ओके डन। अब ये चीज अपनी क्लियर हो गई है, अब अपन रिजोल्व कर देते हैं एम जी को। देखो कोई भी फोर्स जब रिजोल्व हो जाती है तो ओरिजिनल फोर्स को हटा देना है, ओके। तो अब मैं क्या करूंगा, एम जी को इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में रिजोल्व कर रहा हूं, तो मेरे को ये बताओ ये फोर्स कितनी होगी और ये फोर्स कितनी होगी अगर ये एंगल थीटा है तो। mg cos theta and sin theta, this will be mg cos theta and this will be mg sin theta, ठीक है। एक बार मैंने mg cos theta mg sin theta लिख दिया, then I remove the original force mg from picture, अब ये सारी चीजें चली गई। अब देखो मेरी सारी फोर्सेस जो हैं they are either along the x axis of my choice and along the y axis of my choice। अब मेरे को क्या करने का है, summation of all forces along the x direction I will put equal to 0 and summation of all forces along the y direction also I will put equal to 0, why, because these are the conditions of equilibrium। आपने क्या किया है, बहुत ही चतुराई के साथ सिस्टम को impending motion बोल दिया कि बस अभी चलने ही वाला है, साहब चला नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, इक्विलिब्रियम है। अगर चल रहा होता तो एक्सेलरेशन होता, तो अगर इक्विलिब्रियम है तो मैं कंडीशंस ऑफ इक्विलिब्रियम लगा सकता हूं और उससे मेरे को जो जो क्वांटिटीज अननोन है, जैसे कि इस केस में ये थीटा अननोन है, ये मैं पता लगा सकता हूं, ठीक है। नाउ लुकिंग एट दिस फिगर एंड अप्लाइंग
दिस वन समेशन ऑफ ऑल फोर्सेस इन द एक्स डायरेक्शन इक्वल टू जीरो अप्लाई कर रहा हूं मैं, आप बताओ क्या मिलेगा मेरे को, टेल मी। एक्स डायरेक्शन की फोर्सेस का समेशन जीरो करना है, इक्वेशन बताओ क्या। आर माइनस एम जी कॉस थीटा इक्वल टू जीरो, क्या मैं ये कह सकता हूं म्यू आर इक्वल टू एम जी साइन थीटा, या फिर जैसे आपने ये लिया है ना, ये है आपका कोऑर्डिनेट सिस्टम, तो अगर मैं एक्स को ये ले रहा हूं और वाई को ऐसे ले रहा हूं, तो यानी कि ये पॉजिटिव साइड है, ये पॉजिटिव साइड है, तो इसका मतलब इसको मैं अगर ऐसे लिखना चाहता अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स, अगर समेशन एफ एक्स इक्वल टू, तो मैं इसको ऐसे लिखता म्यू आर तो पॉजिटिव लूंगा, एम जी साइन थीटा नेगेटिव लूंगा इक्वल टू जीरो, तो ये वही बात हो गई, म्यू आर इज इक्वल टू एम जी साइन थीटा। ठीक है, अब मैं अप्लाई करूंगा समेशन एफ वाई इक्वल टू जीरो, ये वाई का पॉजिटिव डायरेक्शन है, ये देखो, अब आप बताओ आर माइनस एम जी कॉस थीटा इक्वल टू जीरो, आर इक्वल टू आर माइनस एम जी कॉस थीटा इक्वल टू जीरो, या फिर मैं ये कह सकता हूँ कि आर इक्वल टू एम जी कॉस थीटा, सही है ना। यस सर। अब देखो, एक मेरे पास ये इक्वेशन है, एक मेरे पास ये इक्वेशन है, मैं थीटा की तलाश में हूं, आई एम इन सर्च ऑफ थीटा, तो मैं इंटेलिजेंटली इसको कैसे डील करूंगा, इस इक्वेशन को मैं कैसे पकड़ूंगा, थीटा को एक तरफ आइसोलेट करूंगा मैं, साइन थीटा इज इक्वल टू म्यू आर अपॉन एम जी, और इस वाली इक्वेशन को कैसे पकड़ूंगा, इसमें भी थीटा को एक तरफ आइसोलेट करूंगा, कॉस थीटा इज इक्वल टू आर अपॉन एम जी। अब मेरे पास दो इक्वेशन आ गई, साइन थीटा इज दिस, कॉस थीटा इज दिस, हालांकि थीटा मैं डायरेक्टली इधर से ले सकता हूं, थीटा इज इक्वल टू साइन इनवर्स ऑफ म्यू आर अपॉन एम जी, लेकिन ऐसा करने की बजाय मैं एक दूसरा काम करूंगा जिससे कि मेरे को श्योर शॉर्ट आंसर मिलेगा, जस्ट लुक एट इट, आई विल डिवाइड दिस इक्वेशन विद दिस इक्वेशन, तो इसका मतलब मेरे को मिला टैन थीटा इज इक्वल टू म्यू आर अपॉन एम जी डिवाइडेड बाय आर अपॉन एम जी, यानी कि म्यू आर अपॉन एम जी इंटू एम जी अपॉन आर, एम जी और एम जी कैंसल, आर और आर कैंसल, सो दैट मीन्स tan of theta is equal to mu, मैं theta की तलाश में हूं, and since I can always write mu as my tan of phi, so eventually what I have in my hands is tan of theta is equal to tan of phi, or simply speaking theta is equal to phi, theta is equal to angle of repose, phi is angle of friction, so this derivation proves that the angle of repose is always equal to angle of friction, ye mere ko ek important yahan se result mil gaya aur yahi aapke yahan pe niche apan ne derive kiya hai, the maximum angle theta of the inclined plane at which a block resting on it is about to slide down is called angle of repose, it is equal to the angle of friction always between block and inclined plane, ठीक है, तो angle of repose भी एक fixed quantity निकल के आती है और वो हमेशा angle of friction के बराबर होती है, ये जो छोटा सा derivation है ये आपको याद होना चाहिए अपन ने क्या किया है, और इस derivation के साथ में अपन ने एक बहुत important चीज भी साथ में सीख ली, आगे आने वाले न्यूमेरिकल्स की भूमिका बांध ली अपन ने, आपको लगेगा कि यार ये डेरिवेशन छोटा था, इसमें थोड़ा टाइम ज्यादा लग गया, बट दिस थिंग व्हाट यू हैव अंडरस्टूड ओवर हियर, ये जो रेजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस करते हैं अलोंग द प्लेन एंड परपेंडिकुलर टू द प्लेन, ये चीज भी आपकी क्लियर हो गई है, और इसके साथ जब आप आगे के प्रॉब्लम्स करोगे तो आपको बहुत ज्यादा आसानी लगेगी इसमें, सो वी विल स्टॉप द लेक्चर हियर, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टार्ट डिस्कसिंग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स ऑन फ्रिक्शन, ठीक है, फ्रिक्शन के नोट्स तो यही खत्म हो गए, नेक्स्ट क्लास में अपन न्यूमेरिकल्स करेंगे, सो प्लीज स्टे पुट विद मी, आई विल टेक योर अटेंडेंस, हाँ कोई डाउट पूछ रहे हो क्या? नो सर, ठीक है, अभी जाना मत,
This is showing me 49 people. अभी 47 कैसे हो गए? अच्छा दो तो मैं खुद हूँ. Once again I will refresh. Forty-eight.